What is the position and nature of the image formed by the combination of lens shown in figure? F1 and F2 are the focal length. So convex lens U is equal to minus 20 centimeter and focal length F is equal to plus 5 centimeter. Then by lens formula, one by V minus 1 by U is equal to 1 by F. So 1 by V is equal to 1 by F. यहाँ पे माइनस 1 बाई यू है, यदि इसको हम इधर ट्रांसफर कर देंगे देन एक कन्वर्ट हो जाएगा प्लस में. सो 1 बाई वी इज इक्वल टू 1 बाई एफ एंड एफ मीन्स फोकल लेंथ. फोकल लेंथ का वैल्यू हमें गिवन है 5 सेंटीमीटर प्लस 1 बाई यू एंड यू इज इक्वल टू डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट एंड डिस्टेंस ऑफ ऑब्जेक्ट का वैल्यू हमें गिवन है माइनस 20 सेंटीमीटर. देन 1 बाई वी 20 एंड 5 का यदि एलसीएम लेंगे तो इसका एलसीएम हो जाएगा 20. 20 में 5 का डिवाइड करेंगे 4 टाइम, 4 में 1 का मल्टीप्लाई करेंगे 4, माइनस 20 में 20 का डिवाइड करेंगे 1 टाइम, 1 में 1 का मल्टीप्लाई करेंगे 1. सो 1 बाई वी इज इक्वल टू प्लस 4 माइनस 1 दैट मीन्स 3 डिवाइडेड बाई 20. यदि यहाँ से हम रेसिप्रोकल कर लेंगे देन v इज इक्वल टू 20 डिवाइडेड बाई 3 सेंटीमीटर. दैट मीन्स image will be formed from the optical center of the lens in the direction of incident ray at the distance of 20 by 3 centimeter. That means 6.67 centimeter. So ये वैल्यू हो जाएगा 6.67 centimeter. And image of convex lens will be work as the object for the concave lens. So concave lens के लिए डिस्टेंस हो जाएगा 20 by 3 minus 2. ये डिस्टेंस हो जाएगा 20 बाई 3 माइनस 2. सो 20 माइनस 6 डिवाइडेड बाई 3. सो 20 माइनस 6 करेंगे ये हो जाएगा 14 डिवाइडेड बाई 3 सेंटीमीटर. सो यहाँ पे लिखेंगे फॉर कनकेव लेंस U is equal to 14 by 3 centimeter. The distance of object for the concave lens is positive because object is virtual and in the direction of incident ray. And focal length for concave lens is minus 5 centimeter. So by lens formula we know that 1 by V is equal to 1 by F plus 1 by U. इस इक्वेशन में जो भी हम वैल्यू पुट करेंगे विद साइन देन 1 बाई वी इज इक्वल टू 1 डिवाइडेड बाई फोकल लेंथ एंड फोकल लेंथ का वैल्यू है माइनस 5 सेंटीमीटर प्लस 1 डिवाइडेड बाई यू एंड यू का यहाँ पे वैल्यू गिवन है 14 बाई 3. सो ये वैल्यू हो जाएगा 3 बाई 14. देन 1 बाई वी इज इक्वल टू 14 एंड 5 का एलसीएम ले लेंगे, एलसीएम हो जाएगा 70. 70 में 5 का डिवाइड करेंगे 14 टाइम, 14 में माइनस 1 का मल्टीप्लाई करेंगे देन ये वैल्यू हो जाएगा माइनस 14 प्लस 70 में 40 का डिवाइड करेंगे 5 टाइम, 5 में 3 का मल्टीप्लाई करेंगे ये वैल्यू हो जाएगा 50. सो 1 डिवाइडेड बाई बी इज इक्वल टू माइनस 14 प्लस 15 दैट मीन्स 1 डिवाइडेड बाई 70. यदि रेसिप्रोकल कर देंगे देन बी इज इक्वल टू 70 सेंटीमीटर. It means image will be formed at the distance of 70 centimeter from the concave lens and image will be real because object is virtual. So option 1 is correct.